अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल व करम से सब ठीक होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, हैप्पी रहें, जहाँ भी रहें। तो आज फिर मिलते हैं हम पहले की तरह एक नई और वीडियो के साथ। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये हमने दे देखें प्याज, टमाटर, मसाले, ऑयल वगैरह, लहसुन, अदरक का पेस्ट, सारी चीज़ें ले ली हैं। तो अब हम इसको क्या करते हैं, जो हमारे पास प्याज टमाटर हैं इसको हम अच्छी तरह से ब्लेंडर मशीन के अंदर ब्लेंड करते हैं। दूसरी साइड पर चूल्हे के ऊपर हमारी दाल जो है ये बॉयल हो रही है, जो आप देख सकते हैं। इनको हमने 3 से 4 घंटे भिगो के रखा था। 1.5 पा दाल चना ली थी, इसको भिगो के रखा हुआ था 3-4 घंटे। उसके बाद फिर इसको चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया बॉयल होने के लिए। तो जब इसकी झाग ऊपर आई हमने उतार के झाग साइड पर कर दी, हल्की आंच पे ढक्कन दे के इसको हमने बॉयल होने के लिए रख दिया। ये हमारी दाल जो है बॉयल हो रही है। दूसरी साइड पर जो हमारा मसाला है इसको हमने ब्लेंड कर दिया, ये आप देख सकते हैं, इसको ब्लेंड कर लिया है। साथ ही कढ़ाई के अंदर जो हमारे पास ऑयल का कप था ये हमने ऑयल डाल दिया। थोड़ा सा हमारा ऑयल गर्म होगा, फिर हमारे पास जो हमने मसाला ब्लेंड किया ये डाल देते हैं। ये देखो हमारा जो मसाला ब्लेंड हुआ हुआ है ये सारा हम इसके अंदर डाल देते हैं। अब इसकी मसाले की जो अच्छी तरह हम बनाई करेंगे, उससे पहले इसके अंदर जो मसाले हैं वो ऐड करते हैं। ये जो मसाले हमने आपको दिखाए ये आप देख सकते हैं। 1 टीस्पून हल्दी है, 1 टीस्पून धनिया पाउडर है, हाफ टीस्पून जीरा है, 1 टीस्पून चिली पाउडर है, 1 टीस्पून साल्ट है, नमक। ये सारी चीज़ें हमने इसके अंदर डाल दी हैं। अब इसको हम कुछ देर के लिए भूनेंगे। जब हमारा मसाला जो अच्छी तरह भुन जाएगा फिर हम इसके अंदर जो दाल वगैरह इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखें हमारा मसाला तकरीबन भुन चुका है। हमारी दाल जो है दूसरे चूल्हे पर रखी हुई थी वो भी तकरीबन गल चुकी है, तैयार हो चुकी है। और इस मसाले के अंदर हम जो अब दाल को डालेंगे तो मसाला हमारा अच्छी तरह घी छोड़ चुका है आपके सामने। तो ये दाल जो हमने ले ली है, चेक कर ली, दाल बिल्कुल गल चुकी है। दाल के अंदर पानी थोड़ा सा ज़्यादा, एक और पैन हम लेते हैं। इस पैन के अंदर दाल का पानी जो कम कर देते हैं और ज़रूरत पड़ी तो फिर और डाल सकते हैं। तो ज़्यादा डाल जाएगा इसलिए हमने ये पानी पहले कम कर लिया है दाल का। ये देखें बिल्कुल कम पानी रह गया। ये अब दाल जो है ये मसाले के अंदर ऐड कर देते हैं। तो ये देखें हम दाल जो है पानी थोड़ा सा इसके अंदर इसके साथ मसाले के अंदर ऐड कर दी है। अब इसको थोड़ा सा लाएंगे अच्छी तरह। और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लग रही है, अगर अच्छी लग रही है दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फीडबैक ज़रूर दें, कमेंट देना ना भूलें। ये देखें दाल के अंदर में पानी थोड़ा सा कम लग रहा था, हम पानी तो थोड़ा सा जो उबला हुआ दाल का पानी लहदा करके रखा हुआ था थोड़ा सा इसके अंदर और डाल देते हैं। ये देखें थोड़ा सा पानी डाल दिया है तो बिल्कुल हमारा परफेक्ट हो चुकी है। अब इसको हम दम पे रखेंगे तकरीबन आधे घंटे के करीब। ये जब हो जाएगी तो फिर इसके अंदर हम तड़का लगा देंगे। ये देखें ये तड़का लगा दिया, ज़ीरे का तड़का लगाया। दाल हमारी मज़ेदार सी तैयार हो चुकी है। तो आज तक के लिए यही वीडियो थी। इंशाल्लाह मिलेंगे जल्द अगली वीडियो के अंदर। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहेगा। माशाल्लाह बड़ी खुशबुएँ आ रही हैं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दबाएं, आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।